जैसे कि देख सकते हैं ट्रेल पॉइंट से, स्टार्टिंग पॉइंट से स्टार्ट कर दिया ट्रैकिंग। आपको थोड़ा रूट का एक्सपीरियंस कराना चाहूँगा। सो देखिए सो हाय गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा अटायर एंड ऑल। सो वी हैव स्टार्टेड विद द ट्रैक फ्रॉम द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ अदराई जंगल ट्रैक। वी हैव बीन accompanied by two of the, you can say, professional trekkers from शिवनेरी ट्रेकर्स। दे आर accompanying us। तो देखते हैं हमारा कैसा रहेगा पूरा जर्नी। तब तक मैं आपको आजू बाजू के व्यूज़ दिखा दूँ। यह वीडियो और तस्वीरें अदरई जंगल ट्रेल की है और हमारी यह पैदल यात्रा कालू वाटरफॉल के नजदीक ही समाप्त हुई। ये पूरा जंगल ट्रेल सचमुच उत्साह, ऊर्जा और मनमोहक नज़ारों से भरा हुआ था। रास्ते भर हमने प्रकृति की सुंदरता का खूब आनंद लिया और हर कदम पर एक नया रोमांच महसूस किया। तब तक के लिए मेरे वीडियो देखते रहिएगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें और सब्सक्राइब करें। अलविदा।